मुंबई के क्षेत्र में ठाणे डिस्ट्रिक्ट में एक कंडिशन है, त्याला 3-3 ओलं मारता आणि भाड्याने पाणी देतात। इस वक्त हम लोग मुंबई के बांद्रा ईस्ट में हैं। स्कूल के छात्रों के लिए फाइट बैक एसोसिएशन ने तो पहल की है, लेकिन सरकारी अधिकारी कब पहल करेंगे? उसकी तकलीफ होती, सांस लेने को नहीं होता। आवाज आपकी। नमस्कार, स्वागत है आप सबका हमारे खास कार्यक्रम आवाज़ आपकी में। आवाज़ आपकी में आज हम आर्थिक राजधानी मुंबई के दहिसरपुर इलाका, धार खाड़ी और केतकी पाड़ा के लोगों से चर्चा करेंगे कि उनके इलाके में बीएमसी कर्मचारी किस तरह से साफ सफाई करते हैं, यहाँ पर रोड, पानी, इन तमाम चीज़ों की समस्याएं कितनी हैं। जिस तरीके से बात की जाती है, आज स्वच्छ भारत अभियान चलाया जा रहा है देश में, ऐसे में यहाँ पर जो है कितने स्वच्छता देखी जाएगी, यहाँ के लोग किस तरह से अपने आप को सुरक्षित महसूस करते हैं, क्योंकि बीमारियाँ जो है डेंगू मलेरिया बड़ी तेज़ी से फैल रही हैं, लोग परेशान हैं। ये जो लोग हैं केतकी पाड़ा और धार खाड़ी के लोग, इन तमाम लोगों से आज हम चर्चा करेंगे। इनके इलाके में कितनी साफ़ सफाई रखी जाती है, कितना इनको सुरक्षित, अपने आप को ये लोग सुरक्षित महसूस करते हैं। सबसे पहले हम अपने कैमरामैन से चाहेंगे, ये बीएमसी का जो डब्बा जा रहा है, यहाँ पर कचरा जो उठाया जाता है, बीएमसी कर्मचारी जा रहे हैं, वो लोग इन तमाम चीज़ों को देखने की बात करेंगे, तमाम लोगों से चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम जुड़ेंगे चौधरी जी आपसे। जिस तरीके से आज बात की जाए, यहाँ पर आप एक संस्था भी चलाते हो, लोगों के सोशल इश्यूज भी उठते हैं, ऐसे में क्या लगता है कि यहाँ पर बीएमसी किस तरह से काम करती है? यहाँ पर महानगर पालिका मेरे हिसाब से जिस तरह से काम करना चाहिए उस तरह से उनका रोल नहीं है, क्योंकि एक तो महानगर पालिका ने जो दत्तक बस्ती दे रखी है उसमें भी बहुत बढ़िया कामकाज नहीं हो रहा, लोग उनसे नाराज़ भी हैं। और अब जहाँ खड़े हो वहाँ पे भी अगर कैमरा घुमा के देखो तो रास्तों पे अभी भी कचरा वगैरह दिखेगा, तो मेरे हिसाब से बहुत अच्छा कामकाज नहीं है लोगों का। बिल्कुल, लेकिन अगर बात की जाए, जहां एक तरफ स्वच्छ भारत अभियान चलाया जा रहा है, देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने खुद इस अभियान की शुरुआत की थी, और जहां सबका साथ सबका विकास के नारे दिए जाते हैं, ऐसे में अगर हम धार खाड़ी की बात करें तो यहाँ के जो लोग हैं, इनको बिजली, पानी, सड़क, जो मूलभूत सुविधाएं हैं, कितना इनको जो है मिलता है और कितना ये अपने आप को सुरक्षित महसूस करते हैं? धार खाड़ी केतकी पाड़ा 60 साल से बसी हुई है, और यहाँ पे एक बहुत बड़ा मुद्दा है जो वन विभाग का है। इस वन विभाग के मुद्दे के कारण बहुत सी जो झोपड़पट्टी हैं उनको लाइट नहीं है, पानी नहीं है, और आने जाने की जो रास्ते हैं उनकी समस्या रेगुलरली है। और हम लोग काफ़ी प्रयास करते हैं कि यहाँ के जो लोग हैं, प्रतिनिधि जो जिनके चुन के आए, वो इस पर काम करें, लेकिन लोगों का खाली एक बहाना होता है कि हमारे पास महानगर मतलब एनओसी नहीं है, फंड पास है लेकिन एनओसी नहीं। तो कई बार एनओसी के चक्कर में एक बेचारे जो यहाँ पर रहने वाले वो सफ़र कर जाते हैं, उनका काम नहीं कर रहे हैं लोग। बिल्कुल, यहाँ पर लोग परेशान हैं, लोगों की समस्याएं ज़्यादा हैं। सबसे पहले हम अपने कैमरा पर्सन वैशाली से चाहेंगे इन तमाम लोगों को अपने कैमरे में कैद करें जो आज हमारे इस चर्चा में जुड़े हुए हैं। चाहे यहाँ पर बूढ़ों की बात की जाए, जवान की बात की जाए, बच्चे, सभी जो है समस्याओं से जूझ रहे हैं, क्योंकि बीमारियाँ बड़ी तेज़ी से फैल रही हैं। महिलाएँ भी हमारे साथ हैं। आपसे जानना चाहेंगे, जिस तरीके से स्वच्छ भारत अभियान चलाया जाता है और जिस तरह से आज बीमारियाँ बड़ी तेज़ी से फैल रही हैं, केतकी पाड़ा और धार खाड़ी में आप कितना अपने आप को सुरक्षित महसूस करते हैं? हम लोग नहीं सुरक्षित, क्योंकि हम लोग को इतना रोड गंदा रहता है, बराबर सफाई के लिए आते नहीं है, और सबसे ज़्यादा हम लोग को फॉरेस्ट वाले परेशान करते हैं। जरा सा घर का रिपेयरिंग काम करेगा तो वो लोग भाग के आते हैं। जैसे जिसका रूम छोटा है डबल माला करने जाते हैं, तुरंत वो लोग आते हैं, बनाने का नहीं। अभी ना बनाने दे रहे ना कुछ करने दे रहे। हम लोग करें तो क्या करें, हमारा परिवार बढ़ रहा है तो हम लोग को रूम तो बड़ा बना, तो हम लोग डबल बनाते, वो भी नहीं बनाते। पैसा दो फिर काम करो, ऐसा होता है। पैसा दो काम करो, लेकिन जिस तरीके से बात की जाए तो धार खाड़ी जो इलाका है, जो लोग यहाँ पर रहते हैं, जो बस्ती है, ये स्लम बस्ती है, मिडिल क्लास की फैमिली यहाँ पर रहती है। लेकिन साथ ही एक बड़ा मसला इनके सामने यह है कि ये कहा जाता है कि ये जो ज़मीन है वो फॉरेस्ट की है, और इस पर अगर आप कुछ भी बनाते हो, कुछ भी निर्माण कार्य करते हो, तो आपको फॉरेस्ट की एनओसी लेनी पड़ेगी, तब जाकर आप कोई काम कर सकते हो। ऐसे में और भी लोग हैं, आपसे जानना चाहेंगे कि यहाँ साफ सफाई के नाम पर कितना काम किया जाता है? खाली बोलते हैं इधर कुछ काम का इतना होने हो रहे हैं, खाली आके देख के जाते हैं खाली, लेकिन काम का, बाथरूम का सब इतना परेशानी है ना हम लोग को कि बहुत हिसाब के बाहर। जो भी आके खाली 2 बात बोल के जाएंगे, बस आज करेंगे, करेंगे, ऐसा करेंगे,
दोबारा आएंगे नहीं वो लोग देखने के लिए। ये कहा जाता है कि हम आएंगे, सफाई करेंगे, साफ सफाई होगी, हर तरफ बीएमसी कर्मचारी लगाए जाते हैं, सफाई कर्मचारी आते हैं, लेकिन यहाँ की जैसे लोगों की मांग है, लोगों का आरोप है कि यहाँ पर बीएमसी कर्मचारी दिखाई नहीं पड़ते, ना ही साफ सफाई होती है। जिस तरीके से अगर हम बात करें तो महानगर पालिका के जो है करोड़ों रुपए साफ सफाई में खर्च होते हैं, हर साल का टेंडर पास होता है, लेकिन क्या वो उसका सदुपयोग, क्या उसका उपयोग जनता को कितना मिलता है, ये एक बड़ा सवाल है। आपसे जानना चाहेंगे, जिस तरह से बीएमसी कर्मचारी की अगर हम बात करते हैं, सफाई अभियान चलाया जाता है, ऐसे में अगर यहाँ की बात करें केतकी पाड़ा और धार खाड़ी में कितना सफाई अभियान चलाया जाता है और कितना जागरूकता अभियान चलाया जाता है बीएमसी से? जागरूकता की आप बात करें तो जागरूकता यहाँ पर किसी भी जो है कि लीडर्स में, किसी भी जो सफाई कर्मी में नहीं दिखती है। और रही बात ये कि जो है कि सफाई के बारे में आप जानना चाहते हैं तो सफाई के बारे में जैसे कि अभी आपको हमने दिखाया कि यहाँ पर जो है कि 3000 से 4000 झोपड़पट्टियाँ हैं, लेकिन लैट्रिन की व्यवस्था उतनी अच्छी है नहीं। और उसके बाद खाली 10 लैट्रिन में 3000 झोपड़पट्टी के लोग जो है कि उसमें अपना सर्वाइव कर रहे हैं। लेडीज़ की लैट्रिन में, लेडीज़ के लिए सिर्फ 6 बाथरूम्स हैं और सफाई के नाम पर यहाँ पर कोई नहीं आता। दत्तक बस्ती होने के बावजूद भी यहाँ पे जो भी टेंडर ले चुके हैं, जैसे कि माननीय सकपाल जी यहाँ का टेंडर लिया उन्होंने, लेकिन कोई भी साफ सफाई नहीं है। और जो जागरूकता अभियान और सफाई अभियान जो चल रहा है, इस अभियान के तहत हमारे इस बस्ती में कोई भी काम नहीं हुआ है और शायद से ना होगा भी। आप क्या कहना चाहेंगे, कितना यहाँ पर सफाई अभियान चलाया जाता है और आप अपने आप को कितना सुरक्षित महसूस करते हो? हम लोग सुरक्षित नहीं समझ रहा हूँ। इधर पहला नंबर पानी की तो बहुत बड़ी तकलीफ है। हम लोग हंडे से ढो ढो के पानी तो पीने के लिए जाता है। रोड देख रहे हैं और लाइट घर में नहीं, हम लोग दिया जला के बेच रहा हूँ। अब साफ सुथरा आप खुद देख रहे हैं क्या है इधर धारखाड़ी में। पब्लिक घुट घुट के मर रही है, खाली वोट लेने को होता है। कांग्रेस हो चाहे शिवसेना हो चाहे बीजेपी हो, आके हाथ जोड़ के वोट लेके चला जाएंगे, इसके बाद पब्लिक मरे चाहे जिए। बिल्कुल, जब चुनाव आता है तो शायद यहाँ के जनप्रतिनिधियों को याद आता है कि यहाँ पर केतकी पाड़ा भी है, धार खाड़ी भी है। ये तमाम लोग जो हैं वो जानना चाहेंगे, आपसे जानना चाहेंगे कि मूलभूत सुविधाएं जो होती हैं, बिजली, पानी, सड़क, ये जो मूलभूत सुविधाएं होती हैं, कितना सुरक्षित है और कितना आपको मिलता है? हमको लाइट नहीं, पानी नहीं, हम बिल कितना भरेंगे दूसरे का? 2-2 हजार रुपए बिल आता है। हमको गरीब है, हम सब चीज इधर दुना है, तभी हमको मीटर नहीं और पानी नहीं है। कोई पानी सा नहीं देता है पैसा दे के भी। अगर बात करें तो पीने की पानी की समस्या, बिजली की समस्या, रास्ते की अगर हम बात करते हैं तो रास्ता भी बदहाल है। यानी कहीं ना कहीं ये लोग पूरी तरीके से मूलभूत सुविधाओं से वंचित हैं। वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद फौरन चर्चा जारी रखते हैं। बिजली और पानी हमारे पास आई तो बिजली आती है तो बच्चे पढ़ते हैं, पानी मिलती है, पानी मिलता है। शुद्ध पानी बोलो, शुद्ध पानी तो अशुद्ध पानी ऊपर जाना मुश्किल है, तो शुद्ध पानी कहाँ से जाएगा? फॉरेस्ट के मुद्दे की वजह से सबसे बड़ा मुद्दा फॉरेस्ट का मुद्दा यदि हटता है तो सारी तकलीफें हट जाएंगी। आवाज आपकी। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आवाज़ आपकी में। आवाज़ आपकी में आज हम जो है केतकी पाड़ा धार खाड़ी में हैं, जहां से लोगों की आवाज़ें बुलंद करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि इनकी जो समस्याएं हैं वो काफ़ी गंभीर हैं। एक नहीं अनेक समस्याएं हैं। रोड की समस्याएं हैं, शौचालय की समस्याएं हैं, बिजली की समस्याएं हैं, पानी की समस्याएं हैं। जब पीने का पानी ही अगर सुरक्षित नहीं रहेगा, स्वच्छ नहीं रहेगा, तो स्वाभाविक सी बात है बीमारियां बड़ी तेज़ी से फैलेंगी। हमारे साथ स्टूडेंट भी हैं, उनसे जानते हैं कि आप यहाँ पर रहते हो, जिस तरीके से आज पूरे देश में डेंगू और मलेरिया की बीमारी फैली हुई है, कितना सुरक्षित महसूस करते हो यहाँ पर? मतलब यहाँ पे गाड़ी भी नहीं आती कचरे की, बहुत सारी बाजू बाजू में भी पूरा कचरा डाला हुआ रहता है। हम लोग जब स्कूल कॉलेज में जाते हैं तो पूरा गंदगी रहता है रास्ते में, तो हम जाने तो उधर रिक्शा भी नहीं मिल सकता हम लोग को, इतनी सारी प्रॉब्लम्स रहती है। और पानी का भी, पानी बहुत दूर से मतलब पानी हम लोग बहुत ऊपर रहते हैं और पानी भी इधर से नहीं मिलता, ऊपर सर के ऊपर लेके हम लोग को जाना पड़ता है। इसकी वजह से पढ़ाई को भी टाइम नहीं मिलता है। आप कुछ कह रहे हैं? सब प्रॉब्लम, इधर लाइट का प्रॉब्लम है, पानी का प्रॉब्लम है, इधर मतलब कुछ है ही नहीं इधर। मतलब सिर्फ हम लोग नाम के लिए रह रहे तो रहे ऐसा है। इस तरीके से स्कूल कॉलेज जाने में भी प्रॉब्लम है, क्योंकि पानी दूर से लाना पड़ता है, रास्ते नहीं है, बारिश हो जाती है तो जाने के लिए रास्ते नहीं है। आपसे जानना चाहेंगे, जिस तरीके से यहाँ की लोगों की शिकायत है, लोगों का कहना है कि यहाँ पर बिजली पानी जो मूलभूत सुविधाएं हैं उससे कहीं ना कहीं ये लोग वंचित हैं, क्या वजह मानते हैं? सबसे बड़ा मुद्दा तो फॉरेस्ट का है। फॉरेस्ट की वजह से यहाँ पे फॉरेस्ट वाले बिजली पानी की सुविधा नहीं देते हमें, और हम घर में अपने कुछ करना भी चाहें अगर, तो सबसे पहले तो उनका परमिशन लेना पड़ता है। परमिशन में
तरह तरह की बातें बताते हैं, इस तरह से परमिशन, ये परमिशन, वो परमिशन। तो परमिशन लेने जाओ तो काम रुक गया आपका। आप पहली बात तो घर का काम कर नहीं सकते हो। पहले तो आपका अपने घर का कचरा नहीं साफ कर सकते हो फॉरेस्ट के मुद्दे की वजह से। पहला मुद्दा ये है। फॉरेस्ट का मुद्दा अगर हटता है तो हमें लाइट और पानी मिलती है। लाइट पानी मिलती है तो सारे मुद्दे हल हो जाते हैं हमारे। बिजली और पानी हमारे पास आई तो बिजली आती है तो बच्चे पढ़ते हैं। पानी मिलती है, पानी मिलता है, शुद्ध पानी बोलो, शुद्ध पानी तो अशुद्ध पानी ऊपर जाना मुश्किल है, तो शुद्ध पानी कहाँ से जाएगा फॉरेस्ट के मुद्दे की वजह से। सबसे बड़ा मुद्दा फॉरेस्ट का मुद्दा यदि हटता है तो सारी तकलीफ़ें हट जाएंगी। बिल्कुल, आपसे जानना चाहेंगे क्या कहना चाहेंगे यहाँ पे साफ सफाई को लेकर। जैसे यहाँ पर इन्होंने बताया कि फॉरेस्ट का सबसे बड़ा मुद्दा है। फॉरेस्ट से अगर एनओसी मिलती है तो शायद हम अपने घर की साफ़ सफाई कर सकते हैं, अपने घर पर जो मूलभूत सुविधाएं हैं उसका हम उपयोग कर सकते हैं। क्या कहना चाहेंगे कि ये नहीं लगता कि इस पूरे मामले को लेकर यहाँ के जो जनप्रतिनिधि हैं उनको आगे आना चाहिए? जरूर, जनप्रतिनिधि जो है कि हमेशा आगे आते हैं लेकिन सुनते नहीं हैं उनकी कोई बात। और रही बात ये कि जो है कि फॉरेस्ट को ये मुद्दा बनाया गया है। ये फॉरेस्ट का मुद्दा अगर इसलिए बनाया गया है कि यहाँ के जो प्रॉपर्टीज़ आप देख रहे हैं, इसको जो है कि बड़े बिल्डरों का और भूमाफियाओं का जो है कि ये ड्रीम है कि इसको जो है कैसे भी कैप्चर किया जाए। और अगर फॉरेस्ट का मुद्दा होता तो यहाँ पे सभी लोग रहवासी हैं। जैसे कि भारतीय संविधान में लिखा गया है कि जो व्यक्ति जहाँ का रहवासी है, जहाँ का नागरिक है, वो उसका जो व्यक्ति यहाँ का नागरिक है, जहाँ का रहवासी है, उसका मूलभूत से जो है कि वो वहाँ का नागरिक होता है। तो हमारे पास राशन कार्ड है, हमारे पास वोटर आईडी है। वोटर आईडी बनने के टाइम पे या जो है कि वोटिंग के टाइम पे जो भी लीडर्स आते हैं वोट मांगने, तब नहीं बोलते हैं कि आप फॉरेस्ट वाले वोट नहीं कर सकते। अगर ऐसा है तो फिर इस मुद्दे पर जो है कि कार्रवाई होनी चाहिए। और रही बात फॉरेस्ट की बात तो जो है कि यहाँ पे सभी नेता आते हैं, वादे करते हैं, चाहे शिवसेना के हों, चाहे बीजेपी के हों, चाहे मनसे के हों, चाहे कांग्रेस के हों, लेकिन अभी तक जो है कि यहाँ की जो जनता है इस समस्या से एकदम जुलझ रही है। बिल्कुल, यानी बात की जाए तो जनप्रतिनिधि चाहे जो राजनीतिक पार्टियां हों, लेकिन कोई भी इनकी सुध लेने के लिए नहीं आता है, क्योंकि इनके साफ तौर से कहना है कि यहाँ पर जब कोई आता है तो ये कहा जाता है ये फॉरेस्ट जोन में आता है, इसलिए हम कुछ नहीं कर सकते। कितने सालों से आप यहाँ पर रहते हो? हमको 40 साल हो गए, हमको बच्चे इधर ही हुए। 40 साल से आप यहाँ रहते हो? बिजली, हम लोग को लाइट कभी रात का आता है तो कभी दिन का जाता है। बच्चा लोग रात भर रोता है, ये मच्छर काटता है, पानी नहीं, लाइट नहीं, रोड बराबर नहीं, बूढ़ा लोग गिर जाता है रात का टाइम में। फिर आप क्या कहना चाहेंगी यहाँ की मूलभूत सुविधाओं को लेकर? यहाँ पे मेन तो शौचालय नहीं है, फिर पानी नहीं है, लाइट नहीं है। और पानी मांगने के लिए जाते हैं तो बोलते हैं फॉरेस्ट का एरिया है, हम लोग नहीं देंगे, ये बात बोलते हैं। साल भर से हम लोग घूम रहे हैं नल के लिए, पर कोई बोलता है नहीं, अभी नहीं मिलेगा तुमको। आप किसके पास जाते हो अपनी शिकायत को लेकर? बीएमसी वाले के पास ले जाते हैं, नगर सेवक के पास जाते हैं। नगर सेवक हाँ बोलते हैं करेंगे करके, पर कोई कुछ नहीं कर रहा है। साल भर से हम लोग घूम रहे हैं पर हमारा कोई काम नहीं कर रहा है। और रही न ऐसा कुछ भी काम होता है जाने के लिए बोलेंगे तो तुम उधर वो नेता के पास जाते हो, इधर ये नेता के पास जाते हो, लोग नेता लोग ऐसे बोलते रहते हैं। साल भर से ये लोग चक्कर काट रहे हैं अपनी समस्याओं को लेकर। इनसे ये कहा जाता है कि आप फॉरेस्ट जोन में रहते हो, इसलिए आपकी कोई भी सुनवाई नहीं हो सकती। एक बात बड़ी आसानी की बात है और बड़े ही सरलता से कहा जाता है कि आप फॉरेस्ट जोन में रहते हो। जो फॉरेस्ट जोन में आप इतने सालों से, जैसे अभी एक माताजी ने बताया कि 40 साल से हम रहते हैं, आपके पास क्या क्या प्रूफ के तौर पे अगर हम बात करें तो क्या आप टैक्स भरते हो? घर का जो पावती होता है वो होम टैक्स, या अगर बात करें तो राशन कार्ड, ये सब यहाँ के लोगों के पास है? फोटो पास है, राशन कार्ड है, पैन कार्ड है, आधार कार्ड है, लाइट बिल है। तो क्या आप लोगों ने इसकी कभी शिकायत नहीं की कि हमारे पास सब कुछ प्रूफ है, हम आखिर फिर जाएं तो कहाँ जाएं? शिकायत किए तो हमारी शिकायत दर्ज किधर होता ही नहीं, इधर से उधर भेजते, बीएमसी में जाओ, बीएमसी में गए तो बोला फॉरेस्ट वाले एनओसी ले, फॉरेस्ट वाले एनओसी देता नहीं। आप क्या कहना चाहेंगे इन समस्याओं को लेकर? यहाँ पे सारी समस्या की जड़ फॉरेस्ट है और लोगों की ज़िंदगी बहुत ही बदतर है। इससे ज़्यादा क्या बोला जाए यहाँ पे लोग। आपको नहीं लगता, जैसे आपने कहा कि सारी समस्या फॉरेस्ट है, फॉरेस्ट को अगर बात की जाए तो आप लोगों को, ये जो यहाँ के रहवासी हैं, इनको एक साथ एकजुट होकर फॉरेस्ट ऑफिसर या यहाँ के जो स्थानीय प्रतिनिधि हैं उनके पास जाना चाहिए? ये सब हो गया, बहुत सारी रैलियाँ हुई, लोग गए, लेकिन उसका कुछ रिजल्ट नहीं निकला फॉरेस्ट के मैटर पे। और बाकी जो यहाँ के स्थानीय नगर सेवक हैं या जो भी यहाँ के प्रतिनिधि हैं, वो कुछ काम नहीं होता है लोगों का। बिल्कुल, अगर
बात की जाए तो ये कहा जाता है कि आप फॉरेस्ट जोन में रहते हो, यहाँ के जो स्थानीय प्रतिनिधि हैं वहाँ जाते हैं तो उनसे ये कहा जाता है कि आप फॉरेस्ट जोन में रहते हो। यहाँ के लोगों ने जो है मोर्चा निकाला, कई रैलियां की, लेकिन नतीजा जो है आज का वही है। जैसे ये आज 20 साल पहले थे वैसे आज भी रहने को मजबूर हैं, क्योंकि आज भी इनके घरों में लाइट नहीं है, पानी नहीं है, सड़क की अगर हम बात करें तो रास्ते बदहाल हैं। ऐसे में ये लोग आखिर करें तो क्या करें। आपसे जानना चाहेंगे, जिस तरह से यहाँ पर समस्याएं हैं, शौचालय की समस्या जैसे बताई गई, तमाम समस्याएं हैं, ऐसे में क्या लगता है कि आप लोग कितने सुरक्षित हो यहाँ पर? पहला चरण तो हमारा यही है, सबसे तकलीफ हमको नेता लोग से है, क्यों जब ये इलेक्शन आते हैं तो सारी नेता आएंगे और क्या बोलेंगे, गरीब को मोहरा बनाएंगे, तुम्हारे लिए ये करेंगे, तुम्हारे लिए वो करेंगे। जब जीत जाते हैं तो गरीब को पाँव में ढक्कन लगाते हैं, चलते रहो, यहाँ से फुटते रहो। बिल्कुल, यानी ये ऑफिसों के चक्कर काटते हैं कि आप यहाँ जाइए, बीएमसी में जाइए, आप जनप्रतिनिधियों के ऑफिस जब ये लोग जाते हैं तो ये कहा जाता है कि हम इस पर कुछ कार्रवाई करेंगे, कनेक्शन हो जाएगा। लेकिन क्या ये कुछ होता है? अगर जब चुनाव आता है, यहाँ के लोगों का कहना है कि चुनाव आता है तो सभी राजनीतिक पार्टियाँ यहाँ पर आती हैं कि आने वाले चुनाव के बाद अगर हम जीतते हैं तो आपके यहाँ सारी समस्याएँ दूर हो जाएंगी। वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद फौरन चर्चा जारी रहेगी। वन विभाग के नाम पे लोगों को गुमराह किया जा रहा है। ये जो वन विभाग का जो एक्चुअल प्रॉपर्टी है ही नहीं, यहाँ पे वन विभाग था भी नहीं और है भी नहीं, लेकिन लोगों को गुमराह किया जा रहा है, राइट डायरेक्शन में नहीं लेके जाया जा रहा है, इसलिए सारा काम अटका हुआ है। आवाज आपकी। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आवाज़ आपकी में। आवाज़ आपकी में हम आज केतकीपाड़ा, धारखाड़ी, इन तमाम लोगों के जो रहवासी हैं यहाँ पर, उनसे आज हम चर्चा कर रहे हैं। अब बात की जाए, अगर चौधरी गुप्ता जी, जिस तरीके से आपने यहाँ के लोगों की समस्याओं के लिए आवाज़ उठाई है, क्या आपको नहीं लगता कि यहाँ पर कोई ठोस कदम उठाना चाहिए? ये जो आवाज़ है, ये अगर बात की जाए तो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री तक पहुँचाने की कोशिश क्या आप लोगों ने कभी की? नहीं, हम तो यहाँ से 20 साल पहले काफ़ी मोर्चा हम लोगों ने किया था, और ये रहा बात 2000 से हम बहुत मोर्चे किए और कई बार हम लोग मोर्चा लेके मुख्यमंत्री तक गए। लेकिन जो वन विभाग का जो सारा इंक्लूड निकाला आपने, जो मुद्दे में वन विभाग का जो बात हो रहा है, इस चर्चा में मैं तो यही कहूँगा कि वन विभाग के नाम पे लोगों को गुमराह किया जा रहा है। ये जो वन विभाग का जो एक्चुअल प्रॉपर्टी है ही नहीं, यहाँ पे वन विभाग था भी नहीं और है भी नहीं, लेकिन लोगों को गुमराह किया जा रहा है, राइट डायरेक्शन में नहीं लेके जाया जा रहा है, इसलिए सारा काम अटका हुआ है। और यहाँ पर लोग आते हैं, इलेक्शन लड़ते हैं, जीतते हैं, लेकिन जीतने के बाद जो प्रतिनिधि का एक्चुअल कार्य होता है, जो उसका वजूद है, करना है काम को, उस काम को छोड़ के भटक के और राजू मतलब जो बोलते हैं ना, सत्ता का सुख भोग के चले जाते हैं। यही सारा। जैसे आपने कहा ये दत्तक वस्ती में भी आता है, आपने बताया कि दत्तक वस्ती भी घोषित की गई, लेकिन जैसे एक मुद्दा ये भी आता है और सवाल भी खड़ा होता है कि जब ये बताया जाता है कि फॉरेस्ट जोन है, ये फॉरेस्ट की ज़मीन है, आपने बताया कि हमने मोर्चा निकाला, रैलियाँ की, क्या आप लोगों ने कभी लिखित में कोई शिकायत फॉरेस्ट विभाग को भी दी है? वन विभाग को तो कई बार लोग दिए हैं, हमने भी दिया है। और हमने ये जब हमारे यहाँ पे मुख्यमंत्री विलासराव देशमुख थे, उसके बाद कई मुख्यमंत्री हुए, छगन भुजबल साहब वो गृह राज्य मंत्री थे, उस समय हमने लेटर दिया और सारा लेटर मेरे पास आज भी पड़ा है। तब से हम लोग इस लड़ाई को लड़ रहे हैं। और वन विभाग की बातें जो है, वन विभाग खुद भी नहीं जानता कि उसकी प्रॉपर्टी और उसका हद कहाँ है, तो बहुत बार कन्फ्यूजन वहाँ पर भी है। इसलिए जो कोई घर बना रहा है या रास्ते का परमिशन की बात हुई या पानी का जो सुविधा का बात हुआ, तो वन विभाग को खुद को पता नहीं है कि कहाँ से उसको रुकना है और कहाँ से वो लोगों को परमिशन देना। तो इस मुद्दे पर भी बहुत सा काम अटका हुआ है। जब आप फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में जाते हो तो फॉरेस्ट ऑफिसर क्या कहता है? क्योंकि जैसे आप बता रहे हो कि अभी फॉरेस्ट को भी नहीं पता है कि आखिर उसकी ज़मीन है या किसकी ज़मीन है, तो ऐसे में आपको नहीं लगता कहीं ना कहीं इस पूरे मामले की उचित जांच होनी चाहिए? ये तो जांच तो होनी चाहिए। जांच होगा तो सीधा दूध का दूध, पानी का पानी हो जाएगा। और मेरे हिसाब से केतकीपाड़ा जो और धारखाड़ी का जो पट्टा है वो फॉरेस्ट विभाग में नहीं है, लेकिन लोगों को गुमराह किया गया और हम लोग भी उसमें भटक गए हैं और इसीलिए सारा काम काज अटका हुआ है। और जब वन विभाग में जाते हैं तो वन विभाग के लोग भी सही तरीके से वो उसको एक्सप्लेन नहीं कर पाते, और यहाँ पे आए दिन वन विभाग के ऑफिसर बदलते रहते हैं, तो एक दूसरे का नाम बताकर चले जाते हैं और सारा मुद्दा वहीं पड़ा हुआ है। आपसे जानना चाहेंगे, जो यहाँ की मूलभूत सुविधाएं हैं उससे काफ़ी वंचित हैं ये लोग, क्या कहना चाहेंगे? यहाँ का बेसिक प्रॉब्लम फॉरेस्ट की समस्या है। दरअसल हम लोग तो यहाँ पर काफ़ी सालों से रहते हैं। मेरी पैदाइश ही यहाँ के केतकीपाड़ा की है, और केतकीपाड़ा और धारखाड़ी बेसिकली रेवेन्यू विलेजेस है। हम लोग 1952 से यहाँ पर एनए टैक्स भरते हैं, हमारे पास प्रॉपर्टी कार्ड है, तो ये बेसिकली रेवेन्यू विलेजेस है। लेकिन 1975 में तब की महाराष्ट्र सरकार ने ये प्राइवेट फॉरेस्ट एक्ट यहाँ पर इम्प्लीमेंट किया, जो गलत तरीके से इम्प्लीमेंट किया था। हमको उस बात की हमको कोई नोटिस नहीं दी गई थी,
और 95 में जब एक NGO हाई कोर्ट में गया, तब जाकर के हाई कोर्ट का जब ऑर्डर आया तब हमको पता चला कि ये जो सर्वे नंबर है ये प्राइवेट फॉरेस्ट में इसका एक्विजिशन हो चुका है। अब 97 में बॉम्बे हाई कोर्ट ऑर्डर देती है कि आप यहाँ के जो 95 के पहले के निवासी उनको आप रिहैबिलिटेशन करो और यहाँ पर कोई नई सुविधाएं नहीं दी जाएगी, नया टेलीफोन कनेक्शन नहीं दिया जाएगा, इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन नहीं दिया जाएगा, पानी नहीं दिया जाएगा, कोई रिपेयरिंग नहीं होगा, कोई रोड नहीं बनेगा। तो हाईकोर्ट का निर्णय 97 का है और आज 2016 है, तो 18 साल हुए ना यहाँ पर पुनर्वसन हुआ है और सारी जो बेसिक एम्यूनिटीज़ है वो सारी ठप पड़ी हुई है। अब एक सड़क की पानी के लाइन की या क्या मतलब लाइफ होगी। अब ये सारी सुविधाएं सब पुरानी हो गई और इनको मरम्मत की ज़रूरत है और हाईकोर्ट के ऑर्डर की वजह से मरम्मत नहीं हो रहा है और सरकार हाथ पर हाथ धरे बैठी है। जबकि एक मुद्दा यह भी है कि गोदरेज का भी इसी तरह का प्रॉब्लम था। गोदरेज की जो प्रॉपर्टी है विक्रोली में वो भी प्राइवेट फॉरेस्ट में एक्वायर हो चुकी थी। गोदरेज भी हाई कोर्ट में हारा, हम लोग भी हाई कोर्ट में हारे। गोदरेज सुप्रीम कोर्ट में गया लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने गोदरेज के फेवर में निर्णय दिया और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि 75 में आप एक एक्ट लाते हो, 1957 में आपने एक नोटिस दिया हुआ है, उसके बेसिस पे 75 में आप एक एक्ट लाते हो, तो ये एक्ट आपने गलत तरीके से लाया हुआ है। एक नोटिस देकर एक एक्ट को इम्प्लीमेंट करना गलत है। दूसरा चीज़, आप इतने भयंकर 50 साल जो कंस्ट्रक्शन हुआ है आप उसको डेमोलिश करके वो रबल कहीं पर नहीं डाल सकते हो, यहाँ पर आप फॉरेस्ट नहीं उगा सकते हो, इसलिए उन्होंने गोदरेज की प्रॉपर्टी को प्राइवेट फॉरेस्ट से मुक्त किया है। तो वही उसी लॉजिक को वापरते हुए महाराष्ट्र सरकार को इस एरिया को भी प्राइवेट फॉरेस्ट से मुक्त करना चाहिए, तभी जाकर के यहाँ की सारी समस्याओं का हल होगा। हमारे साथ एक लोग और हैं जिनके हाथ में कई लेटर भी हैं, आपसे जानना चाहेंगे ये जो लेटर आप लिए हो क्या है। आप हमारे कैमरे पे बात करेंगे और कैमरे पे दिखाना भी चाहेंगे टीवी स्क्रीन पर कि ये जो लेटर है इनके हाथ में, उस लेटर के तौर पर ये क्या कुछ कहना चाहेंगे। ये क्या शिकायत लेटर है, क्या है ये? बोलते बीएमसी को लेटर है, शिकायत लेटर है। ये 25-30 से लेटर जा चुके हैं। इसमें बोलते जैसे कि सर ने बोला कि कोई लेटर नहीं गया है बीएमसी को, बीएमसी काम नहीं करती है। बीएमसी को लेटर हम लोग डेली कम से कम 2-3 महीने पहले कम से कम 25 से 30 लेटर दे चुके हैं। वहाँ पे ये लेटर है, यहाँ पे धारखाड़ी विकास मित्र मंडल की तरफ से एक मंडल के नाम पे हम सब एक लेटर बना के थे। यहाँ पे जितने भी रहवासी हैं हम उनका साइन भी लेके क्या प्रॉब्लम है, क्या तकलीफ है, जैसे कि गटर हुआ, पानी हुआ, नाले हुए, सबकी यहाँ पे तकलीफ़ें हैं। अभी मैं बाथरूम की बात करूँ तो 4-5 या 6 महीने पहले लेडीज़ बाथरूम पूरा का पूरा ख़राब था, जो वो पूरा का पूरा था। हमारी जो लेडीज़, हमारी जो मम्मी बहनें सब जाके उधर पे रखती थी। बट लेकिन ये लेटर हम लोग जाके देखे बीएमसी में कंप्लेन किया है कि ये यहाँ के ये बाथरूम की प्रॉब्लम है, यहाँ पे आके जो भी काम करो, लेकिन वहाँ से कोई एक्शन नहीं मिला। फिर उसके बाद हम लोगों ने क्या डिसाइड किया कि हमारे पे जो भी यहाँ पे सीनियर सिटीजन है, जो भी हम लोग उन लोगों से बातचीत है कि सीनियर सिटीजन में चाचा आए थे, वो बनारसी चाचा आए थे, यहाँ पे छेदी चाचा आ गए थे। हम सब जाके यहाँ पे जाके पूरा ये मतलब ये बाथरूम का काम था, उसके जो यहाँ के मेन होते हैं बीएमसी के लिए, उनको लेके वहाँ पे बाथरूम का काम कराएं उधर पे। फिर उसके बाद ये हुआ, फिर एक हमारा एक भी होता है कि जैसे कि सर ने बोला कि एक एनओसी फॉर्म हमें मिलता नहीं है। जैसे किसी फॉरेस्ट में काम कर रहा हूँ, जैसे रूम को थोड़ा रूम की रिपेयरिंग करना, उसे ऊपर करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। बट लेकिन हम बीएमसी में जाएँ या वन विभाग में जाएँ, हम वन विभाग में भी जा चुके हैं। उसमें से जो हम सर वो ऑफिसर का नाम तो नहीं लेना चाहेंगे, बट लेकिन हम ये बोलना चाहेंगे क्योंकि वो जो ऑफिसर्स होते हैं बोलते हैं कि आपका ये जो वन विभाग में काम हो सकता है, लेकिन होता नहीं है। मैंने बोला क्यों? तो बोलते हैं कि ये जो भी पॉलिटिशियन होते हैं, जो भी इलेक्शन होता है यहाँ पे, इलेक्शन के टाइम पे यहाँ पे काम होता है, बट इलेक्शन चले जाते हैं तो यहाँ पे काम नहीं होता। क्यों नहीं होता? मैंने ये भी पूछा कि फॉरेस्ट में होता है ना, ये तो बोलता है कि नहीं ये फॉरेस्ट में इसीलिए नहीं होता। मतलब क्यों नहीं होता? फॉरेस्ट में रहता है तो यहाँ पे वोटिंग तो ले लेते हैं और इलेक्शन के टाइम पे काम भी हो जाता है। जो यहाँ पे जैसे कि रूम का रिपेयरिंग हुआ, जो भी हुआ यहाँ पे काम हो जाते हैं, बट लेकिन इलेक्शन चले जाता है तो उसके बाद काम रुक जाता है। फिर दूसरी प्रॉब्लम ये है कि अगले साल उधर पे हमारे डोंगरी है, खड्डा पूरा भर गया है, वहाँ पे 2 से 3 लड़के मर गए थे। उसके लिए भी हमने कंप्लेंट डाला था, बट लेकिन वहाँ पे भी कोई रिस्पांस नहीं मिला। यानी ये कंप्लेन पे कंप्लेन देते जाते हैं। इनके हाथों में जो लेटर है ये पूरे बीएमसी को अगर बात की जाए तो 25 से 30 लेटर दिया जाता है, कभी शौचालय की सफाई को लेकर, कभी यहाँ पर साफ सफाई को लेकर, कभी रास्ते को लेकर। लेकिन नतीजा ये होता है कि इनको ये कहा जाता है कि आप वन विभाग की ज़मीन पे रह रहे हो, इसलिए आपकी कोई शिकायत नहीं ली जा सकती। चौधरी जी एक बार फिर से जुड़ना चाहेंगे। जिस तरीके से अगर हम बात करें तो यहाँ के लोगों की शिकायत में आपने जैसे बताया कि हमने रैलियाँ भी निकाली, लोगों ने शिकायतें भी की हैं, लेकिन कोई सुनवाई नहीं होती। ऐसे में आगे इन सभी रहवासियों के लेकर आप क्या कुछ ठोस कदम उठाने वाले हैं?
ये पिछले हम लोग 2013 में रैलियाँ निकाले, जिसके मैं प्रिंट भी दे दूंगा, जहाँ पे हम लोगों ने फॉरेस्ट के विरोध में रैलियाँ निकाली है और जितने लोग हमारे सभी कार्यकर्ता थे, हमारे यहाँ के रहवासी थे, वो सारा दूंगा। और उसके अलावा अभी ये मैं बोलूँगा कि एक्चुअल में जो हम लोगों को गुमराह किया जा रहा है, जो वन विभाग का जो मुद्दा है, इसके ऊपर कोई इंक्वायरी होनी चाहिए और महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री या गृह राज्य मंत्री इनको इन्वॉल्व होना चाहिए। यहाँ पे इतनी सारी जिंदगियाँ हैं और यहाँ पे वन विभाग में बहुत बड़ा एक स्लम्स एरिया है जहाँ पे बहुत गरीब तबके के लोग रहते हैं, उनके साथ अन्याय नहीं हो, उनकी सारी सुविधाएं, उनके ज़रूरत की चीज़ है वो उनको मिलना चाहिए। इस बात को लेकर मैं हर जहाँ भी होगा आपके माध्यम से कोशिश करूँगा। बिल्कुल, यानी साफ तौर से आगे आने वाले समय में अगर इनकी मांगें नहीं पूरी की जाती, इनकी जो मूलभूत सुविधाएं हैं अगर नहीं मिलेगी तो ये लोग धरना करेंगे, आंदोलन करेंगे और मुख्यमंत्री के पास भी पत्र लिखेंगे। लेकिन जिस तरीके से ये पूरा मामला है, यहाँ के जो लोग हैं पिछले कई 40 सालों से, यहाँ 50 सालों से रह रहे हैं, लेकिन इनके पास ना तो बिजली, पानी, सड़क, इस मूलभूत सुविधाओं से आज भी ये वंचित है। जहाँ देश विकास कर रहा है, सबका साथ सबका विकास का नारा दिया जाता है, वहीं ये लोग पानी, बिजली और मूलभूत सुविधाओं से वंचित हैं। अगर बात की जाए फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की, तो हम फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की भी जो है पक्ष रखने की पूरी कोशिश करेंगे। इस शो में पूरी पारदर्शिता के साथ हम इस शो को दिखाने की कोशिश करेंगे और साथ ही वन विभाग का पूरा पक्ष रखा जाएगा कि आखिर उनका क्या कहना है इस पूरे धाकड़वाड़ी और केतकी पाड़ा के लोगों को लेकर। आज के लिए बस इतना ही, कल मिलेंगे किसी अन्य इलाके में अन्य समस्या के साथ। तब तक मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।